मेरे चैनल देसी भोजन में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी झटपट भेलपूरी कैसे तैयार होता है। आइए चले देखें इसकी छोटी सी विधि। बनाने के लिए आइए सबसे पहले मैं लैया ले लेती हूँ। अब इसमें बारीक कटा प्याज डालूंगी, बारीक कटा टमाटर, बारीक कटा आलू है, ये उबली आलू है, इसको ठंडा होने के बाद काट लिया है। ये कॉर्न है, ये सेव है। सेव आप पतली वाली भी ले सकती हैं, मैं यहाँ पे मोटी वाली ले रही हूँ। ये मूंगफली के दाने हैं, आपको पसंद आए तो लीजिए, वरना इसको आप हटा भी सकती हैं। मैं यहाँ पे ले रही हूँ। ये धनिया है, हरी मिर्च है, ये बारीक कटी, चाट मसाला, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, ये नींबू है, इसको मैंने निचोड़ लिया है, ये मैं डालूंगी इसमें। अब लास्ट में ये मैं थोड़ा सा सरसों का तेल इसमें मिलाऊंगी। मिलाने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। तरह से मिल गया है, इसको इस तरह से हम ऊपर नीचे से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब चलिए इसको हम सर्व करते हैं। बन के तैयार हो चुका है, इसे आप जरूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बताएं ये कैसा बना है। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।